फिजिशियन के पास जाएँगे हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट लेने, वो दवाई तो लिख देते हैं कि भई आप ये दवाई दे दो बच्चे को ठीक हो जाएगा। लेकिन वो ये नहीं बताते कि दही नहीं खाना, वो ये नहीं बताते, फिर उसी तरह से अंदर जब वो दोष इकट्ठे हो जाते हैं, कुछ समय के बाद छींकें शुरू हो जाती बच्चों को, एलर्जीज़ शुरू हो जाती, चश्मा लग जाता है लोगों को क्योंकि कफ हमेशा रह रहा है और अंदर ही सूख गया है तो चश्मा लग गया मोटा-मोटा। दवाई को तेज़ बुखार में नहीं दिया जाता, ठीक है? उससे क्या होता है जुकाम, बुखार, खाँसी किसी तरह की चीज़ों से, मौसम से एलर्जी हो जाना, ख़ासकर बच्चों को, चाहे वो 1 दिन का बच्चा हो या फिर कुछ वर्ष का, जिसके अभी दूध के दाँत बने हुए हैं। इन सब अवस्था के बच्चों को ये समस्याएँ होना आम है। माताओं को, बहनों को अनुभव कम होता है, कई बार पहला बच्चा होता है, उसको कैसे केयर करना, कैसे उसकी संभाल करना, वो कम जानती हैं। और कई बार लापरवाही हो जाती है जाने-अनजाने में, तो ऐसी चीज़ों में, ऐसी अवस्था में बच्चों को ये समस्याएँ होना आम है। अब कइयों के साथ तो उनकी बूढ़ी माताएँ, सास, बहुत सारे बुज़ुर्ग, बड़ीली जो आस-पड़ोस की महिलाएँ बता देती हैं कि बच्चे को ऐसे नहीं, ऐसे करो। तो वो तो सही तरीके से सही डायरेक्शन में निकल जाते हैं। कई लोगों को इतनी गाइडेंस नहीं मिल पाती और वो आजकल के परिवेश में अगर आप किसी मॉडर्न फिजिशियन के पास जाएँगे हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट लेने, वो दवाई तो लिख देते हैं कि भई आप ये दवाई दे दो बच्चे को ठीक हो जाएगा। लेकिन वो ये नहीं बताते कि दही नहीं खाना, वो ये नहीं बताते कि भई गन्ने का रस नहीं पिलाना, वो ये नहीं बताते कि चावल बंद करो, वो ये नहीं कहते कि दूध भी इसमें कफ़ करता है जब बुखार भी हो और कफ भी हो और बुखार नया हो, पुराना ना हो, तो इसमें तो दूध देना ही नहीं चाहिए। ये वो नहीं बताते, ये हमारे ऋषियों ने बताया, ये हमारे ग्रंथों में वर्णन है इसका। तो ये ग्रंथ जो हैं एक व्यक्ति ने अपने मन से नहीं लिख दिए। हज़ारों-हज़ारों ऋषियों ने रिसर्च करा, हमारा जो आयुर्वेद है, हमारा जो अथर्ववेद है, उससे जो हमारे परंपरागत चीज़ें चली, आयुर्वेद भी अपने आप में आप जानते हैं एक विधा है, साइंस है। तो उस साइंस को आधार में रख के सबने जो काम किया, वो उसका निचोड़ है जो ये अपथ्य। इस पे ध्यान दें और मैं इलाज बता दूँ आपको बड़ा सरल है। आप गिलोय का अर्क मँगवा लें और उसी के साथ तुलसी का अर्क मँगवा लें। गिलोय और तुलसी का अर्क यदि कोई बच्चा 1 दिन का हो, 1 मास का हो, 3 मास का भी हो, उसको आधा-आधा चम्मच दिन में 3-4 बार तक ये आप भोजन से कुछ देर पहले उसको पिला दें या भोजन से 1 डेढ़ घंटे बाद दे दें। वो भी पहले जैसा ही होता है क्योंकि जब भोजन के डेढ़ घंटा बीत जाता है, आप वो अर्क पिलाएँगे, तो वो दूसरे भोजन का भी समय हो गया ना तब तक। फिर वो भोजन से पहले ही माना जाएगा। तो आपने वो अर्क गुनगुना पानी थोड़ा मिला के सहन योग्य उससे उस बच्चे को पिला दिया। बच्चा यदि 3 मास से बड़ा हो कर के 3 वर्ष तक का है, फिर उसको 1-1 चम्मच भी पिला सकते हैं और 3 वर्ष से भी अगर 6 वर्ष के बीच का है, तो 2-2 चम्मच भी पिला सकते हैं। तो इस तरह से आप देखेंगे 4 बार, 5 बार दिन में बुखार की, खाँसी की दवाई देनी पड़ती है। जुकाम की दवाई देनी पड़ती है। इससे बुखार कम हो जाएगा गिलोय और तुलसी से और थोड़ा अंदर जो नासिका से कफ की एलर्जी हो रही है, कोई बैक्टीरियल किसी तरह का कोई वायरल इन्फेक्शन है, वो कम हो जाएगा काफ़ी हद तक। और अगर बुखार आए, घबराना नहीं है, 100 तक बुखार रहना ये अच्छा है। अगर कफ लगा हुआ है, 100 तक बुखार नहीं आएगा तो वो इन्फेक्शन रुकेगी कैसे? बुखार को हम समस्या ना समझें। मैं ज़िम्मेवारी से बोल रहा हूँ, आपके बच्चे को खतरे में डालने के लिए नहीं बोल रहा। फिर भी 100 से ऊपर अगर बुखार बढ़े तो थोड़ा ठंडे पानी की पट्टी की जा सकती है। उससे फिर वापस नीचे लाएँ। जब 100 पे आ जाए बुखार, तो उसके बाद दवाई दें। दवाई को तेज़ बुखार में नहीं दिया जाता, ठीक है? उससे क्या होता है कि सिर को चढ़ जाती है फिर बुखार। सारे शरीर से बुखार उतर जाएगा दवाई देने से, 1 था, 2 था। आपने कोई दवाई दी, चाहे आयुर्वेदिक, चाहे एलोपैथिक, लेकिन आपने तेज़ बुखार में दे दी तो वो सारे शरीर से उतर जाएगा, लेकिन सिर में चढ़ा रह जाएगा। सिर में उसका गुमान, उसका गुबार, उसका नशा, उसकी गर्मी रहेगी ही रहेगी। तो आपका बच्चा बहुत ज़्यादा थकान, कमज़ोरी और एकदम डाउन फ़ील करने लगता है। तो ऐसा ना हो इसलिए आप बुखार हमेशा उतरने पे ही दवाई दें। फिर आगे चलिए खाँसी पे। खाँसी जब हो जाती है वैसे तो हल्का-सा अदरक, शहद चटा देते हैं, लेकिन छोटे बच्चों को अदरक, शहद कैसे चटाएँ? कई बार खाली शहद चटा देते हैं, वो भी अच्छा है। तुलसी का रस
या तुलसी का ही अर्क में शहद मिला के चटा दिया, उससे बहुत आराम मिल जाता है बराबर-बराबर। थोड़ा-थोड़ा चटाना होता है थोड़ी-थोड़ी देर बाद, क्योंकि खाँसी की दवाई ज़्यादा बार देनी पड़ती है दिन में और बार-बार चटानी पड़ती है ताकि गले से जाके लगे वो। पर एक खास आयुर्वेदिक औषधि जो हमारे आनंदम आयुर्वेद के द्वारा बनती है, वो बहुत ही अच्छी है। एक छोटा बच्चा हो 1-2 महीने का भी और एक 100 साल का बुजुर्ग, उस तक व्यक्तियों को वो दी जा सकती है। उसका नाम है काश शमन। गर्भावस्था में भी सेफ है तो समझ लीजिए कितनी सेफ होगी। तो काश शमन थोड़ी-थोड़ी चटानी है, आधा-आधा चम्मच, 1-1 चम्मच, ऐसे धीरे-धीरे बच्चे को उँगली पे लगा दो, उँगली चूसता रहे, इस तरह से उसके गले में जाके लगेगी। तो ये सब कुछ खाकर, पिलाकर फिर देनी चाहिए। इससे गला बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, 1-2 दिन में ही कफ गायब हो जाएगा। फिर भी मैं कुछ सावधानियाँ देना चाहता हूँ कि केला, दही, कच्ची चीज़ें ज़्यादा, ठंडा पानी ये सब नहीं, ठंडी हवा का ज़्यादा सेवन ये सब बंद करें। और चावल अगर बच्चे को आप कहें मैं चावल दूध ही तो खाता है और क्या दूँ मैं? तो आप समा के चावल जो व्रत वाले चावल होते हैं इसको बराबर मूँग मिला के खिचड़ी बना लें। आप सीधा मूँग का पानी पिला दें, आप बेसन का सीरा बना दें। दूध अगर देना ही है तो दूध की जगह पहले थोड़ा बेसन को भून लिया, हल्दी आदि थोड़ा मिला के, बेसन रोस्ट हो गया घी के साथ, फिर उसमें थोड़ा पानी दूध मिलाया और वो पतला-पतला बेसन का सीरा बन गया। थोड़ा मिश्री आदि, मीठा आदि मिला लिया, तो उसको पिलाया बच्चे को, तो कफ को नाश करता है, वो सेफ है। आप उसको गाजर दीजिए, गाजर का सूप दीजिए, काले चने का सूप दीजिए, हालाँकि काले चना शीतल है लेकिन वो कफनाशक है। जौ का दलिया दे सकते हैं, जौ भी कफ का नाश करता है, ठंडा होता है, बुखार भी दूर करेगा और कफ भी दूर करेगा क्योंकि कसैला है तो कफ भी दूर करता है। बकरी का दूध बहुत अच्छा होता है। इस तरह से अनार को भून के दें, अनार का रस देना है, पहले अनार को भून लिया, फिर उसके बीज निकाले, निचोड़ा, उनका रस दियो बच्चे को। केला देने से कफ बढ़ता है, लेकिन केले को यदि आपने ग्रिल पे साबुत केले को भून लो, अंदर से गूदा निकल गया तो उसमें थोड़ा गुड़ या चीनी आदि जो भी मिलाना, मिला के बच्चे को खिला दो, वो कफ नहीं करेगा केला। केले को काट के पके हुए केले को थोड़ा उसमें चीनी आदि जो मीठा पूरा मिलाया, उसको थोड़ा उबाला मैश किए हुए केले को, उसका सूप बन गया मीठा-मीठा, वो भी कफ को नाश करता है, केला डायरेक्ट नहीं देना चाहिए। तो इस तरह से थोड़ा धूप लेके विटामिन डी बढ़ाना बच्चे को, थोड़ा बच्चे को संतरा आदि चूसने को दिया जा सकता है। विटामिन सी बढ़ाना है किसी तरीके, तो ये चीज़ और खाने में थोड़ी हरी मिर्ची का बीज निकाल के खाली बाहर के छिलके, उसको काट के थोड़ा वो डालें, उससे मिर्ची नहीं लगेगी बच्चे को, गल जाएगी अंदर ही खिचड़ी में, तो उससे विटामिन सी जितना हो सके थोड़ा-थोड़ा तो मिलेगा शरीर को। तो ये चीज़ें करने से आपके बच्चे की इम्यूनिटी बढ़ेगी, आप 3 महीने गिलोय और तुलसी दे सकते हैं। रविवार को तुलसी ना दें। गर्म उष्ण प्रकृति का वार होता है, तो बच्चों को नक्सीर आदि आने का डर होता है। तो आप बाकी दिनों में दे करके इस तरह से आप अगर 15 दिन भी कराते हैं खाली उपचार, तीसरे-चौथे दिन बच्चा ठीक हो गया और कंट्रोल में चल रही थी 2-3 दिन खाँसी, आपने आहार को भी समझ लिया तो ज़िंदगी भर के लिए बेड़ा पार हो गया। दूसरों को भी बताएँगे आप तो, आपको तो लोग सलाह लेने आएँगे आपके पास। अगर आपने फिर वही सोचा कि नहीं अब बच्चा तो खाता है, मैं क्या करूँ, अब आइसक्रीम खा ली उसने, फिर उसको तेज़ बुखार हो जाएगा। फिर तो आप कहेंगे जी मेरी तो दवाई नहीं असर कर रही, क्योंकि आयुर्वेद की दवाइयाँ बहुत अच्छी असर करती हैं। लेकिन अगर अपथ्य पालन नहीं किया, तो बिल्कुल असर नहीं करता, काम किया ही नहीं, ऐसा लगेगा। तो ऐसा होता नहीं है। एलोपैथिक दवाइयाँ क्या करती हैं, वो गलत चीज़ भी खा रहे हैं आप उसके साथ देते तो आराम आ जाता है, लेकिन वो आराम आता नहीं, अंदर ही बीमारियाँ दब जाती हैं। फिर उसी तरह से अंदर जब वो दोष इकट्ठे हो जाते हैं, कुछ समय के बाद छींकें शुरू हो जाती बच्चों को, एलर्जीज़ शुरू हो जाती, चश्मा लग जाता है लोगों को, क्योंकि कफ हमेशा रह रहा है और अंदर ही सूख गया है, तो चश्मा लग गया मोटा-मोटा। ये चीज़ें ना करें। आप अपने बच्चे को सही राह पर चलाएँ, सही आहार का आप भी पालन करें, आप पथ्य का आप भी पालन करें और बच्चों को भी पालन करवाएँ। फिर भी कोई अगर भ्रम, कोई भ्रांति, कोई संशय, कोई प्रश्न हो, नीचे कमेंट्स में आप रखिए, हम इस पर चर्चा करेंगे। आज फिलहाल इतना ही, नमस्कारम। अपने हाथों को यूं यहाँ पर रखें, आपस में उंगलियां मिला करके श्वास भरें, सामने की तरफ दोनों हाथों को धक्का देना है। ध्यान रहे इसमें आप इस वाले हाथ को इधर धक्का देंगे, इस वाले हाथ को उधर की तरफ धक्का देंगे और 10 सेकंड 15 सेकंड जितनी जिसकी सामर्थ्य इसे दबाएं सामने की तरफ। थोड़ा पसीना आएगा, भुजाओं की जो मांसपेशियां वो कस करके खींचेंगी, फिर थक जाएं तो वापस नीचे आ जाएं। ना ज्यादा हाथ ऊपर ना ज्यादा नीचे, बिल्कुल कंधों के लेवल पर। फिर आप जब व्यायाम करते हैं तो पूरा अच्छे से उसको ब्लड फ्लो मिलता है।